पीछे झुकिए अब। ठीक, अब पालती बना के देखिए, जिसमें पहले दिक्कत आती थी वो सब मूवमेंट्स आप करके देखिए। बढ़िया। ठीक है, इंडियन टॉयलेट में बैठते हैं, स्क्वाट कर सकते हैं वैसा? नहीं बैठ सकते। बैठ नहीं सकते? मतलब कोशिश वो- करो। हाँ, ये केवल पैर- टाइटनेस की वजह से बस, और कुछ अच्छा, नहीं। ये पैर जो उठ जाता है वो। अच्छा, बस वही कारण है, और तो कुछ नहीं है ना। अच्छा, ठीक है, नेक के मतलब मूवमेंट्स ये करके। पैर उठ जाते हैं हाँ नहीं, वो काफ का है इसलिए। ओके। ठीक है, अब नेक के मूवमेंट्स करके देखिए, ऊपर नीचे जितना पहले जा रहा था उससे रेंज बढ़ गया अब आपका।